हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू फार्मा मेडिसिन। आज हम बात करने वाले हैं खांसी के बारे में, कफ के बारे में बताने वाला हूं आपको कितने टाइप का कफ होता है और किस टाइप के कफ में कौन सी मेडिसिन दी जाती है, इसके बारे में बताने वाला हूं। तो उस वीडियो शुरू करते हैं। खांसी जो है गले और फेफड़े के इन्फेक्शन के कारण उत्पन्न होती है। यह कोई बीमारी नहीं है, कोई डिसीज़ नहीं है। ये दूसरी डिसीज़ का कारण उत्पन्न होती है और ये एक सिम्टम्स है ओनली। खांसी जो हमारे शरीर में किसी भी एलर्जी के कारण उत्पन्न होता है। बात कर लेते हैं किस कारण से हमें खांसी होती है। तो पहला है टॉन्सिलाइटिस, गिल्टियों में सूजन, हमारे टॉन्सिल्स में सूजन आ जाती है या फिर हमारा गला ख़राब हो जाता है। थर्ड नंबर पे सर्दी जुकाम होने का कारण भी आपको खांसी हो सकती है। लेरेंजाइटिस के कारण भी आपको ये हो सकता है। स्वर यंत्र में कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है या वायरल इन्फेक्शन हो सकता है। आपको किसी धूल मिट्टी से एलर्जी हो सकती है, खाने पीने से आपको एलर्जी हो सकती है या फिर अस्थमा, आपको पुराना अस्थमा हो उसके कारण आपको खांसी आ सकती है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, आपको पुराना श्वसनीय शोथ हो, सांस लेने में कोई परेशानी हो या श्वसन नली में भी कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है। या फिर क्षय रोग जिसे बोलते हैं हम टीबी, ट्यूबरक्लोसिस, आपको ट्यूबरक्लोसिस के कारण भी खांसी हो सकती है। तो ये तो हो गई केसेस के बाद कि किस केसेस में आपको खांसी हो सकती है। यहीं पर हम देख लेते हैं कि टाइप ऑफ कफ कितने प्रकार का होता है। तो फर्स्ट है ड्राई कफ, जिसे हम बोलते हैं सूखी खांसी हमें हो गई है। सेकंड बोलते हैं मॉइस्ट कफ, जिसमें कि हमें बलगम आता है हमारे फेफड़े के द्वारा, श्वास नली के द्वारा फेफड़े में से बलगम आता है, मुंह से निकालते हैं हम जो फेंकते हैं। थर्ड नंबर पे वोपिंग कफ, जिसे बोलते हैं हम काली खांसी जिसे बोलते हैं हम, उसे बोलते हैं वोपिंग कफ। तो ये 3 टाइप के कफ हैं जो कि हमें होते हैं। बात कर लेते हैं फर्स्ट जो है ड्राई कफ। इसमें मरीज की छाती में कंजेशन होता है, खिंचाव होता है। और सेकंड है ड्राई कफ, इसमें सांस लेने में हमें सीटी जैसी आवाज़ सुनाई देती है। खांसते वक्त काफ़ी दर्द भी होता है, पेन होता है। और इसमें खांसी क्या है, बार बार आती है, हमें बार बार खांसी उठती है। और है जो मॉइस्ट कफ, इस प्रकार की खांसी में बलगम हमें आता है। तो इसका यही है बस, इसमें बलगम आता है हमें। और वोपिंग कफ जो है, थर्ड प्रकार की खांसी जो है, उसमें खांसते टाइम पर कुछ बलगम तो आता ही है और साथ में वोप की आवाज़ भी हमें सुनाई देती है। हमारे शरीर में से, चेस्ट में से आवाज़ हमें सुनाई देती है वोपिंग कफ के दौरान। अब बात कर लेते हैं हम ड्राई कफ का जो है क्या ट्रीटमेंट है। तो आप इसमें दे सकते हैं, ये एडल्ट डोज है, आपको अपने पेशेंट के हिसाब से आपको ट्रीट करना है। तो जो एडल्ट डोज में मैं आपको बता देता हूँ। जो ड्राई कफ में आपको एस्कोरिल डी सिरप आता है, जिसके अंदर डेक्स्टोमेथार्फेन, फेनिलेफ्रिन, हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरफेनिरामाइन इसके अंदर रहता है। तो आपको ये सिरप देना है 10 ml ट्वाइस डेली। और इसके साथ आपको टेबलेट भी देना है एजिथ्रोमाइसिन, जिसके अंदर 500 रहता है। तो आपको ये भी ट्वाइस डेली देना है, 3 दिनों तक आपको ये टेबलेट देना है। और थर्ड नंबर पे है फेंसिल्ड्रिल। तो ये टेबलेट जो है आपको, जिसके अंदर लीवोसेट्रिजिन मोन्टेलुकास्ट रहता है, ये भी आपको 3 दिनों तक देनी है। वंस डेली आपको इसे देना है, 3 से 5 दिन तक आप इसे दे सकते हैं, जिससे कि आपको ड्राई कफ में काफ़ी रिलीफ मिलने वाला है। जो हमारा बलगम वाली खांसी होती है, मॉइस्ट कफ, आप इसमें पेशेंट को दे सकते हैं ग्रिलिंटस BM आप इसमें पेशेंट को चला सकते हैं। आपको 15 ml ट्वाइस डेली आपको ये सिरप देना होती है। इसकी जगह आप ग्रिलिंटस BM भी चला सकते हैं, चेस्टोन प्लस भी चला सकते हैं। ऐसा नहीं है आपको ग्रिलिंटस BM ही चलाना है, तो आप 15 ml ट्वाइस डेली दे सकते हैं 2 बार दिन में। और इसके साथ आपको एमोक्सिसिलिन कैप्सूल भी चलाना है 500 mg में BD, 1 कैप्सूल सुबह 1 कैप्सूल शाम को आपको देना है। यदि इसमें पेशेंट को सर्दी जुकाम भी हो रहा है साथ में, तो आप सुमो कोल्ड टेबलेट दे सकते हैं। आपको 3 दिनों तक यह टेबलेट देना है, 1 टेबलेट सुबह 1 टेबलेट शाम को। ये सारी दवाएं आपको खाना खिलाने के बाद आप पेशेंट को दे सकते हैं। और जो थर्ड नंबर पे है वोपिंग कफ, इसमें आपको कैप्सूल देना है मॉक्स 500 एमोक्सिसिलिन, जिसके अंदर रहता है, आपको 5 दिनों तक डेली देना है, ट्वाइस डेली, 1 कैप्सूल सुबह 1 कैप्सूल आपको शाम को। और इसमें टेबलेट आप चला सकते हैं सोल्विन कोल्ड, जिसके अंदर जो यदि पेशेंट को सर्दी जुकाम हो रहा हो तो वहाँ पर आप सोल्विन कोल्ड टेबलेट चला सकते हैं या कोई सी भी कोल्ड आप टेबलेट चला सकते हैं। और यदि पेशेंट को आराम नहीं मिलता है तो आप मोनोसेप 1 ग्राम इंजेक्शन भी लगा सकते हैं, IV सेफ्टैक्सोन। आपको बहुत ही सावधानीपूर्वक ये इंजेक्शन यूज़ करना है। तो ये तो हो गई कफ के बारे में बात।
तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।